पंजाबी गायक सिद्धू मूसेवाला की मौत से आज सारी दुनिया दुख में है, क्योंकि उन्होंने इतनी छोटी उम्र में इतना बड़ा नाम कमाया। उनका असली नाम शुभदीप सिंह सिद्धू है। उनका जन्म 11 जून 1993 को पंजाब के मूसा गांव में हुआ था, जिसकी वजह से आगे चलकर उनके नाम में मूसेवाला जुड़ गया। सिद्धू मूसेवाला को गाने का बहुत शौक था, लेकिन उन्होंने कभी इस शौक को सीरियसली नहीं लिया। वो अपनी इंजीनियरिंग की पढ़ाई को कम्प्लीट करने में लगे हुए थे। कुछ दिन बाद उनका गाने का मन हुआ, क्योंकि उनको गाना लिखना नहीं आता था तो उन्होंने किसी से मदद मांगी। बहुत मिन्नत करने के बाद उस बंदे ने उनको गाना दे दिया, जिसे सिद्धू मूसेवाला गाया करते थे, और फिर धीरे धीरे वो बंदा उन्हें टालने लगा। सिद्धू को ये बात बहुत बुरी लगी। तब से उन्होंने सोच लिया कि मैं अब किसी के पास नहीं जाऊंगा, मैं अपने गाने खुद लिखूंगा। ऐसे ही उन्होंने अपने करियर की शुरुआत लिरिक्स राइटिंग से की। उनके लिखे पहले गाने को पंजाबी सिंगर निंजा ने अपनी आवाज दी। इसके बाद उन्होंने अपनी सिंगिंग करियर की शुरुआत पंजाबी गाने जी वैगन के साथ की थी। वैसे तो उनके सभी गानों को बहुत सारा प्यार मिला है, पर उनको सबसे ज्यादा पहचान उनके गाने सो हाई से मिली थी, जिसके बाद वो देखते देखते एक शाइनिंग स्टार बन गए। इतने बड़े स्टार होने के बावजूद भी वो अपनी जमीन से बहुत प्यार करते थे। एक समय था कि उनके गांव में बस तक नहीं आती थी, उनके गांव का नाम तक कोई नहीं जानता था। सिद्धू ने अपनी कामयाबी से अपने गांव का नाम रोशन किया, अपने नाम में ही अपने गांव का नाम जोड़ दिया, जिससे आज हर कोई उनके गांव को जानता है। दोस्तों, भले ही आज सिद्धू मूसेवाला हमारे बीच ना हो, पर उनके गाने और वो जिंदा दिली हमेशा हमारे बीच रहेगी। रेस्ट इन पीस सिद्धू मूसेवाला।